Hey you guys, welcome back to my channel. So before start this video, I just want to clear it out that I'm not an animator. Actually मैंने अपनी चैनल पे एक नई सीरीज स्टार्ट की है which is called My Stories, जिसमें मैं अपनी लाइफ की कोई अतरंगी स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी. ट्रस्ट मी, मुझे एनिमेशन बिल्कुल भी नहीं आता था. विदाउट एनिमेशन स्किल इन माई फोन मैंने ये वीडियो बनाया है और हर एक फ्रेम में कुछ नया सीखा है. तो आई होप आप लोगों को पसंद आए. आज मैं आप सबको अपनी कुछ स्टोरीज बताऊंगी. स्टोरी एंड ऑल, यू ट्राना बी रिलेटेबल. हाँ, रिलेटेबल. और मुझे लगता है मेरी लाइफ बहुत ज्यादा अजीब है. वेट, मुझे लगता है मैं ही बहुत ज्यादा अजीब हूँ. मेरी लाइफ की कोई भी सिचुएशन से एक नॉर्मल इंसान रिलेट कर ही नहीं सकता है. इफ यू कैन रिलेट टू मी ब्रो, वी आर फ्रेंड्स. ओह, इसीलिए शायद मेरे कोई फ्रेंड्स नहीं है. वैसे आप लोगों के हिसाब से व्हाट इज वर्ल्ड्स मोस्ट अनोइंग, इरिटेटिंग, अनवांटेड साउंड? दीवार या बोर्ड पर स्क्रैच करना. पहली बात तो ये है कौन लोग जो दीवार या बोर्ड पर नेल स्क्रैचिंग जैसी घटिया स्कूपी हरकतें कर रहे हैं और YouTube पे भी अपलोड कर रहे हैं. Fingers nail on a chalkboard. Scratching fingernails. ASMR nails on a chalkboard for relaxation. Wait, ASMR. वैसे that's not my main question. पर क्या आप लोगों को भी लगता है कि ये वर्ल्ड का सबसे अनोइंग साउंड है? Then bro, you are wrong. अभी ये क्या किया तूने? अनोइंग लगा ना ब्रो. पहली बात तो मुझे तेरे नोइजी ईटिंग से ज्यादा किटकैट खाने का तरीका अनोइंग लग रहा है. ऐसे कौन खाता है? नहीं. वेट, मैं ही बता देती हूँ. सो वर्ल्ड का सबसे इरिटेटिंग साउंड है ये. अलार्म का साउंड. एंड यू नो वॉट, मी एंड माई अलार्म हैव म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग. आई मीन आई हेट इट एंड इट हेट्स मी बैक. मतलब सच में किसी का इतना काम साउंड होकर भी वो इरिटेटिंग लग सकता है. तेरे भाई ने वो प्रूफ करके दिखाया है. और ये एक भाई साहब लेवी हचिंस, जिन्होंने पूरी दुनिया को 4 बजे उठाने का ठेका ले रखा था. आई मीन इफ यू डोंट नो हु वाज लेवी, देन लेट मी टेल यू. हमको सिखा दिया है. Levi was a person who invented world's first alarm clock. Imagine, आप दुनिया का सबसे पहला अलार्म क्लॉक इन्वेंट करते हो and deciding that 4 AM is the only acceptable time to rise and shine. Rise and shine? यहाँ करियर की बैंड बजी पड़ी है. वैसे आप लोगों को लग सकता. वेट ओके, सो आगे का वीडियो मैंने एनिमेट नहीं किया. मेरे पास सिर्फ ऑडियो है क्योंकि इतना सा एनिमेट करने में मुझे ऑलमोस्ट 1-1.5 महीना हो गया था. तो आई थॉट पहले ये पोस्ट कर देती हूँ. एंड वन मोर थिंग, मैं सिर्फ माई स्टोरी के वीडियोज ही एनिमेट करूंगी. सो यू गाइज कैन कमेंट डाउन बिलो योर फेवरेट पार्ट फ्रॉम द वीडियो एंड योर सजेशंस. सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो.